अस्सलाम वालेकुम फ़ेलोज़, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपके सामने प्रोडक्ट लेके आया हूँ ये है यूनिटी वालों का मल्टीमीटर, पॉम मल्टीमीटर, जो कि है UT23B+। और इसकी मज़े की बात ये है कि ये थोड़ा महंगा है, क्योंकि आम मल्टीमीटर जो अमूमन यूज़ किया जाता है प्लास्टिक का 350 का मिलता है, मगर ये तकरीबन मुझे 1400 का मिला है। शायद मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ रेट हो है। इसको हम आगे चलते हैं। ये रहे इसके जो पिन्स हैं, टर्मिनल्स तो ओके। और पैकिंग तो थोड़ी अच्छी है ताकि कोई बबल शीट, ताकि कोई भी ब्रेकेज वगैरह ना आए। प्रोटेक्शन एक्स्ट्रा रखी हुई है। ओके, इसको हम करते हैं ओपन। जैसा कि आपके सामने नज़र आ रहा है, ये रहा हमारा द मल्टीमीटर। और उससे पहले देख लेते हैं मैनुअल को। मैनुअल पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन होती है जो हमें नहीं पता होती है। कुछ समझ तो नहीं आ रहा, बहुत है, छोड़ें, कौन मैनुअल पढ़े। है, हम अपने मल्टीमीटर की तरफ आते हैं। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि ये रबर से इसकी प्रोटेक्शन की गई है, यानी पूरा कवर रबर से कवर किया हुआ है। और इसके पिछले मल्टीमीटर से थोड़ा वज़न ज़्यादा है। और इसका ये बेनिफिट हमें यह है कि स्टैंड पीछे जो है आप खड़ा करके प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, तो आप इसका पीछे स्टैंड रख के तो खड़ा करके भी देख सकते हैं। कि जो मेरे पास पिछला सस्ते वाला था उसमें जो है स्टैंड नहीं था। इसको अब ऑन करते हैं। अब आपको शायद नज़र आ रहा होगा, नहीं नज़र आ रहा तो इसका ये मज़ेदार एक फ़ीचर है कि इसमें लाइट भी है, अगर आपको नज़र ना आए तो। ये हमने अभी ओहम पे सेट किया हुआ है, तो इसका ये मुझे बहुत अच्छा फीचर लगा है। बस ये दो एडिशनल चीज़ें हैं, तो 1000 के ऊपर एक्स्ट्रा ले लिया है। तो ये इसका जो दरम्यान में अर्थ है, ग्राउंड, और ये जो है साइड वाला, इस पर ओहम, एम्पेयर, मिली एम्पेयर, कंटिन्यूटी टेस्ट, डायोड टेस्टिंग और AC/DC वोल्टेज वगैरह जो है वो इसी पे चेक होगी इस वाले पोर्ट में। और जैसा कि ये थर्ड वन वाला है, इसमें जस्ट एम्पेयर चेक होंगे, और वो भी सीरीज़ में होगा तो तब एम्पेयर चेक होंगे। तो अब हम अपने टर्मिनल्स को कनेक्ट करके देखते हैं। ये वायर्स को ओपन की, और ज़ाहिर सी बात है जिन लोगों ने पहले मल्टीमीटर यूज़ किया हुआ वही मेरे चैनल पर आएंगे, कोई पता होगा। अगर नहीं पता तो फिर मल्टीमीटर के ऊपर मैं एक वीडियो बना दूंगा। अभी जस्ट ये अनबॉक्सिंग है, और क्योंकि अब इसका जो यूज़ है तकरीबन वो वीडियो आधे घंटे की बन जाएगी, तो अभी इतना टाइम नहीं है हमारे पास। तो इसके ये देखें कैसे ज़बरदस्त तरीके से कवर किए हुए हैं टर्मिनल्स को। प्लास्टिक से उतारने के बाद ये हम ग्राउंड वाला लगाया, अब ये लगाते हैं पॉजिटिव वाला साइड पे। अभी तो कोई मेरे पास इलेक्ट्रॉनिक्स इस वक्त मौजूद नहीं है, पार्ट्स वगैरह। तो अभी हम ये जो वायर है जिसको ओपन किया है, हम इसी की रेजिस्टेंस ही चेक कर लेते हैं। एक ये भी मज़ेदार चीज़ है कि काफ़ी स्मूथ है इसका जो है ना। आवाज़ तो वायर ही होगी कंटिन्यूटी की। अब इसकी हम रेजिस्टेंस ही चेक कर लेते हैं। अब यही हो सकता है, और तो कुछ चीज़ नहीं है कि जो वायर है इसमें भी क्या कोई रेजिस्टेंस है या नहीं। सिल्वर की है, तो सिल्वर में आपको पता है बहुत ज़्यादा जो है लॉस वगैरह होता है इलेक्ट्रिसिटी का, और उसमें हम भी ज़्यादा होते हैं। तो ये देख सकते हैं तकरीबन 4-4.5 ओम, यहाँ 4 ओम या 3 ओम इस तरह करके जो है रेजिस्टेंस इस छोटी सी वायर में शो हो रही है। तो है, अब हम इसको 200 ओम्स पे चेक करते हैं। पहले कंटिन्यूटी वाला है, वहाँ पे 100 ओम तक की चीज़ हो वो चेक हो जाती है।
लेकिन ये जो 200 ohms वाला है इस पे थोड़ा और 200 ohm थोड़ी कम प्रिसीजन होगी, लेकिन वैल्यू में ली जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये 3-4 है, ये सही पकड़ने की वजह से जो है इस तरह हो गया। लाइट्स ऑफ होने की है छोड़े। तो गैस जी आपके सामने है मल्टीमीटर। अब आपको मैं यूज़ क्या होता हूँ पता तो होगा आपको, अगर नहीं पता तो प्लीज़ लाजमी कमेंट्स में मुझे बताइएगा कि ये वीडियो इसके ऊपर बनाई जाए या नहीं। आप चाहते हैं बनाई जाए तो इसके ऊपर एक ज़बरदस्त वीडियो भी बनाई जा सकती है आपके लिए। वेल थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग। अब इसका मेरा एक दफ़ा सिनेमैटिक व्यू होना चाहिए जो कि आपको दिखा देते हैं। लीजिए।